डिस्कस करते हैं। टेस्ट पेपर है आपके पास, कितने मार्क्स आए शिवम? मैम 15 आए थे। अच्छा चलो देख लेते हैं, है ना। सो फर्स्ट इज केस स्टडी क्वेश्चन। द गैल्वेनोमीटर कैन बी कन्वर्टेड इनटू वोल्टमीटर ऑफ गिवन रेंज बाय कनेक्टिंग अ हाई रेजिस्टेंस इन सीरीज गिवन बाय फॉर्मूला, यू नो, R is equal to V over Ig minus G. R is equal to V over Ig minus G, where V is voltage to be measured and G is galvanometer resistance. Ig is full scale deflection of galvanometer. Series resistance. अब ये series में हमने connect किया, होता क्या है कि हम galvanometer के साथ series में high resistance connect करते हैं, then this arrangement serves as a voltmeter. This arrangement serves as a voltmeter, ठीक है? तो high resistance increases the range of voltmeter and effective resistance of voltmeter. It also protects the galvanometer from damage due to large current. तो large current से जो damage है उससे भी बच जाता है, क्योंकि resistance increase हो गया, ठीक है? So that's why this is the added advantage. ये advantage आप note कर लो कि क्यों हम करते हैं, हम galvanometer के साथ जब high resistance connect करते हैं तो ये benefit भी होता है. Voltmeter is a high resistance instrument and it is always connected in parallel across the circuit element across which potential difference is to be measured. Right. Then in order to increase the range further, n times the value of resistance to be connected in series with galvanometer will be Rs is equal to n minus 1 into G. So this information has been provided. Ab aage questions kaun se the? 10 milliampere current can pass through galvanometer of resistance 25 ohm. What resistance in series should be connected through it so that it can be converted into voltmeter of 100 volt? So, ye aapke paas DUA formula diya hua hai. Aapko R hi nikalna hai ki kitna resistance lagaye hum. So, galvanometer resistance is 25 ohm and current passing through it is 10 milliampere. And voltmeter of range is 100 volt. The range of given voltmeter is, जिसमें हमने convert करना है, that is 100 volt here. So let us put in the values and solve for this. R is equal to V over Ig minus resistance. Yes? Yes? Want to ask anything? This is a test. We are discussing the test, and this is first question, case study question. Okay? How many of you have given the test? Shivam has given. I have asked. Gitesh, did you attempt the test? Yes, ma'am. Diya tha. Okay. Yashika, apne diya? Yes, ma'am. Pankirat? Yes, ma'am. And Vidisha? Vidisha, test? Vidisha, bolo? Test diya aapne? Diya hoga, Vidisha regular hai test mein. Mankirat is also regular in giving test. Shivam is also regular. चलिए, और ये अब आप सॉल्व करोगे तो ये इट विल कम आउट टू बी लास्ट ऑप्शन 9975 ओम, दैट इज द आंसर. वैसे भी अगर आप सॉल्व ना भी करते ना तो भी आपको पता चल जाता, बिकॉज यू नो इट इज हाई रेजिस्टेंस और इसमें आंसर आपका थाउजेंड्स में ही आने वाला. अदर ऑप्शंस पर 0.975 ओम, 99.75 ओम, 975 ओम, तो ये लास्ट है जो थाउजेंड वाली 997 है. बिकॉज वी नो कि गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर में कैसे कन्वर्ट करते हैं, बाय कनेक्टिंग हाई रेजिस्टेंस इन सीरीज. तो आपका आंसर हाई वाला ही आना था. अगर आप ना भी सॉल्व करते तो भी आप ये गेस कर सकते थे. सेकेंड है, देर आर थ्री वोल्टमीटर्स एबीसी हैविंग सेम रेंज बट देयर रेजिस्टेंसेज आर 15,000, 10,000 एंड 5,000 ओम रिस्पेक्टिवली. बेस्ट वोल्टमीटर अमंग देम इज द वन हूज रेजिस्टेंस इज व्हाट? क्या आंसर था इसका? आप लोगों ने लिखा होगा ऑल आर इक्वली गुड. मैम 15,000. हाँ, व्हाई 15,000? मैम जितनी ज्यादा रेजिस्टेंस होगी उतना कम करंट जाएगा, तो फ्लक्चुएशन उतनी कम होगी. यस, वेरी गुड. क्योंकि जब ऑल ऑफ डीज आ जाता है ना तो बच्चों को लगता है कि वही आंसर होगा,
ये ऑल ऑफ दीज वाला होगा, बट इट वॉज सी पार्ट 15,000 ओम. यस, थर्ड क्वेश्चन इज रेजिस्टेंस ऑफ आइडियल वोल्टमीटर, यू मस्ट बी नोइंग इन फाइनाइट. फोर्थ इज अ मिली एमिटर ऑफ रेंज 0 to 25 मिली एम्पियर एंड रेजिस्टेंस 10 ओम इज टू बी कन्वर्टेड इनटू वोल्टमीटर ऑफ रेंज 0 to 25 वोल्ट. रेजिस्टेंस कनेक्टेड इन सीरीज विल बी हाउ मच. तो आपने इसमें भी बिल्कुल यही फॉर्मूला यूज करना है और आपका आंसर है सी पार्ट 990 ओम. इसका आंसर आने वाला है 990 ओम. ठीक है, कैसे सॉल्व किया इसको? रेजिस्टेंस कन्वर्टेड इन कनेक्टेड इन सीरीज, क्या फॉर्मूला यूज किया इस क्वेश्चन में? बोलो, विच फॉर्मूला डिड यू यूज? बताओ बच्चे, कौन सा फॉर्मूला यूज किया? यही वाला सेम फॉर्मूला है. यहाँ पे 25V आपका 25 है, करंट है मिली एमिटर 25 मिली एम्पियर, और आपका जो गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस है वो 10 ओम दिया हुआ है. यही फॉर्मूला ही लगना है. तो 990 ओम वॉज द आंसर. ठीक है, चलिए नेक्स्ट वर असर्शन रीजन क्वेश्चन. Assertion reason question 5 से लेके 12 तक थे, तो देखते हैं पहले 5th question. When two long parallel wires hanging freely are connected in parallel to a battery, they come closer to each other. पहले तो ये देखो कि ये ठीक है कि नहीं, कि जब हम उनको parallel connect करते हैं to a battery, तो whether the same current flows through both the wires or different current. बताइए, सेम करंट फ्लो करते हैं कि डिफरेंट करंट फ्लो करते हैं? डायरेक्शन क्या होती है? यस स्टूडेंट्स, क्या डायरेक्शन होती है करंट की? बोलो एनीवन. समृद्धि आप बताओ, जब हमारी दो पैरेलल वायर्स हैं और हमने उनको बैटरी के साथ कनेक्ट कर दिया, विल द डायरेक्शन ऑफ करंट थ्रू बोथ द वायर्स बी सेम और डिफरेंट? Yes, anyone? It will be different. It will be opposite. अगर एक में पॉजिटिव जा रहा है तो दूसरे में डाउनवर्ड आ रहा होगा, नेगेटिव होगा. सो हमने एम्पियर्स डेफिनेशन में ये पढ़ा है कि वेन वी हैव टू पैरेलल वायर्स कैरिंग करंट इन द ऑपोजिट डायरेक्शंस, दे रिपेल ईच अदर, देन दे एक्सर्ट रिपल्सिव फोर्सेस ऑन ईच अदर एंड दे अट्रैक्ट ईच अदर व्हेन द करंट्स आर फ्लोइंग इन द सेम डायरेक्शन. ठीक है, रीजन, wires carrying current in opposite directions repel each other. ठीक है, wires carrying current in opposite directions repel each other. ठीक है, reason दिया हुआ है, तो इसका आंसर A ही आना था. ठीक है, हाँ जी मैम, इसका आंसर गलत किया उन्होंने, A ना, A लिखा था हमने. हाँ, क्या है वहाँ, क्या दिया हुआ वहाँ? क्या दिया ही नहीं कुछ, भी क्रॉस आया. अच्छा चलो, वो तो मैं अभी उसको वहां पे करेक्ट कर दूंगी तो आपके मार्क्स अपडेट हो जाएंगे. ठीक है, वो कोई प्रॉब्लम नहीं. सिक्स्थ है assertion. देखो, करंट की डायरेक्शन, ये आपकी दो वायर्स है ना, ठीक है, उन्होंने बोला है कि हमने इसके अक्रॉस एक बैटरी लगा दी. ठीक है, तो अगर इधर से पॉजिटिव जा रहा है तो इधर से नेगेटिव ही आ रहा होगा ना, दोनों वायर्स में तो करंट फिर डिफरेंट ही हो गया ना, ऑपोजिट हो गया. अब ये तो सीरीज लग रही है मैम, वायर्स हैं, जब एक दूसरे के पैरेलल हैं तो हमने उनके अक्रॉस और बैटरी लगाएंगे. बताओ, बैटरी लगाएंगे हम? ओके मैम. असर्शन, अ सोलेनोइड टेंड्स टू एक्सपैंड व्हेन करंट पासेस थ्रू इट. टू रीजन, टू स्ट्रेट पैरेलल मेटालिक वायर्स कैरिंग करंट इन द सेम डायरेक्शन रिपेल ईच अदर. चलो बताओ, व्हाट इज आंसर? पहले असर्शन ट्रू है कि नहीं? असर्शन ही रॉन्ग है. एक सोलिनॉइड है, हमने क्वेश्चन किया है कंसेप्चुअल कि जब उसके हमने उसको सस्पेंड किया, करंट फ्लो करा है, तो पैरेलल जो टर्न्स है उनमें से करंट सेम डायरेक्शन में फ्लो करेगा. सेम डायरेक्शन है तो वो अट्रैक्ट करेंगे, तो इसका रीजन भी गलत है. बोथ आर फॉल्स, ये था आंसर. उन्होंने कहा है रीजन में भी कि करंट कैरिंग इन सेम डायरेक्शन रिपेल ईच अदर, जबकि वो अट्रैक्ट करते हैं,
तो बोथ आर फॉल्स, इसका ई आना था, ठीक है ये सबका ई पार्ट इज करेक्ट। बच्चे से यस और नो, ठीक है आपका आंसर के नहीं है? तुषार यू टेल। मैम यहाँ पर है कि रीजन ठीक है और असर्शन गलत है, उसको सही किया हुआ। रीजन ठीक है और असर्शन गलत है, रीजन ठीक है क्या बताओ? रीजन ठीक है? नहीं मैम। आपने क्या लिखा था इसका आंसर? मैंने तो वही लिखा था कि रीजन ठीक है मुझे लगा। अच्छा आपने नहीं, देखो सोच के रीजन ठीक है कि नहीं है। वायर्स, पैरेलल वायर्स कैरिंग करंट इन सेम डायरेक्शन रिपेल ईच अदर, वो तो अट्रैक्ट करती है ना, तो ये रीजन भी तो गलत ही है ना, ठीक है। असर्शन, क्वेश्चन नंबर 7, व्हेन फोर्स इज जीरो चार्ज पार्टिकल फॉलोज अ लीनियर पाथ। रीजन, अ चार्ज पार्टिकल एंटर्स इन अ यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड हुज वेलोसिटी मेक्स एन एंगल विद मैग्नेटिक फील्ड विल कवर अ लीनियर पाथ। इसका क्या आएगा? असर्शन करेक्ट है, जब फोर्स जीरो है पार्टिकल लीनियर पाथ फॉलो करेगा, ये ठीक है। रीजन है कि जब पार्टिकल एक एंगल पे आ रहा है, ठीक है, तो तब भी वो लीनियर पाथ फॉलो करेगा, नहीं तब उसका पाथ हेलिकल होता है, तो रीजन इज रॉन्ग। इसका आपका आना था आंसर सी, सी इज करेक्ट। असर्शन, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8, मैग्नेटिक मोमेंट इज मेजर्ड इन जाउल पर टेस्ला और एम्पियर मीटर स्क्वायर। रीजन, जाउल पर टेस्ला इज इक्विवेलेंट टू एम्पियर मीटर स्क्वायर। बताइए मनकीरत, इसका क्या लिखा आपने? इज इट राइट और रॉन्ग? मनकीरत ये करेक्ट है कि नहीं? मनकीरत बताओ इसका क्या आंसर लिखा आपने? एनीवन? वरुण, वरुण आप बताओ क्या आंसर है इसका? गितेश, गितेश आप बताओ। मैं मुझे इसका रीजन रॉन्ग लगा था। रीजन क्यों रॉन्ग लगा? चलो चेक कर लेते हैं, ठीक है। जाउल पर टेस्ला, डायपोल मोमेंट, देखो एक तो डायपोल मोमेंट का फॉर्मूला है आई ए, तो उसके अकॉर्डिंग एम्पियर में हो गया करंट और एरिया हो गया मीटर स्क्वायर में, ये तो ठीक है कि यूनिट होता है ये डायपोल मोमेंट का। सेकेंडली टॉर्क इज इक्वल टू जैसे एम बी साइन थीटा होता है हमारा, बिना साइन थीटा आई ए जो है वो वहां पे हम उसको एम पुट कर दें अगर, तो ये भी एक फॉर्मूला हो गया ना। यहां से अगर आप एम निकालते हो टॉर्क ओवर बी, टॉर्क का यूनिट होता है जाउल न्यूटन मीटर, और मैग्नेटिक फील्ड का क्या है? टेस्ला, ठीक है। तो न्यूटन मीटर इज जाउल और ये टेस्ला, सो जाउल पर टेस्ला, तो जाउल पर टेस्ला भी इसका यूनिट है। अब रीजन चेक करते हैं, रीजन दे आर सेइंग कि जाउल पर टेस्ला इज इक्विवेलेंट टू एम्पियर मीटर स्क्वायर। जाउल पर टेस्ला इज इक्विवेलेंट टू एम्पियर मीटर स्क्वायर, इन दोनों को कैसे प्रूव करेंगे हम? हाउ कैन यू एक्सप्रेस दिस? एनी आइडिया अबाउट इट? मैग्नेटिक फील्ड देखो एफ इज इक्वल टू बिल होता है ना, तो यहां से बी को आप लिख सकते हो एफ ओवर आई एल, तो आप न्यूटन पर एम्पियर पर मीटर लिख सकते हो टेस्ला को, और जाउल आपका न्यूटन मीटर है, ये हो गया आपका न्यूटन पर एम्पियर पर मीटर, तो ये क्या बन गया? एम्पियर ऊपर आ गया और ये मीटर भी ऊपर आ गया एम्पियर मीटर से, तो जाउल पर टेस्ला मैम आपकी आवाज नहीं आ रही। नहीं आ रही मैम।
हमने ये फॉर्मूला यूज किया डायपोल मोमेंट का आई इंटू ए, तो हो गया एम्पियर मीटर स्क्वायर। अब टॉर्क का फॉर्मूला होता है एम बी साइन थीटा। एम बी कैसे लिखा मैंने, बीना को ही मैंने एम बी लिखा है, बीना। अब एन ये जो आई इंटू ए है और नंबर ऑफ टर्न्स को तो छोड़ ही दो आप, आई इंटू ए को मैंने एम लिख दिया बी, एम बी साइन थीटा हो गया ये। यहां से हमने एम का यूनिट लिखा वो आया जाउल पर टेस्ला। अब हमने प्रूव करना है रीजन को कि जाउल पर टेस्ला एंड एम्पियर मीटर स्क्वायर इज वन एंड द सेम थिंग। तो जाउल पर टेस्ला, जाउल है आपका न्यूटन मीटर, टेस्ला हमने यहाँ से निकाल लिया, टेस्ला इज न्यूटन पर एम्पियर पर मीटर, यहाँ पे पुट किया। तो ये एम्पियर माइनस वन ऊपर गया, एम्पियर हो गया, वन मीटर इज ऑलरेडी देयर, मीटर इनवर्स ऊपर गया, मीटर स्क्वायर हो गया, सो दैट इज एम्पियर मीटर स्क्वायर। ओके गॉट दिस, दिस इज एम्पियर मीटर स्क्वायर। इज दैट क्लियर स्टूडेंट्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नाइन, असर्शन, कैपेसिटर सर्व्स एज अ ब्लॉक फॉर डीसी एंड ऑफर्स एन इजी पाथ टू एसी। रीजन, कैपेसिटिव रिएक्टेंस इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी। इसका क्या लिखा आपने, दोनों करेक्ट हैं। लेट अस चेक कि वो डीसी को ब्लॉक करता है और एसी को जाने देता है कैपेसिटर, लेट अस चेक। तो वो यस, हम कैपेसिटिव रिएक्टेंस से ही चेक करेंगे कि कितना रेजिस्टेंस ऑफर करता है। कैपेसिटिव रिएक्टेंस इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी, ओमेगा इज 2 पाई न्यू। तो फॉर डीसी द फ्रीक्वेंसी इज जीरो, डीसी की फ्रीक्वेंसी जीरो होती है। सो पुट इट हियर, एक्ससी विल बी 1/0 इनफाइनाइट। तो इट ऑफर्स इनफाइनाइट रेजिस्टेंस टू डीसी, कैपेसिटर offers infinite resistance to DC, that means it blocks DC. तो ये DC को block ही कर लेता है। तो ठीक है, हमारी assertion भी ठीक है और reason भी correct है, हमने यहीं से check किया, हमने capacitive reactance को ही check किया, and since it is inversely proportional to frequency, that's why it is happening. So our option is A, A correct है हमारा, कि both are correct and reason is correct explanation of assertion. 10th question is assertion. A transformer can't work on DC supply. Reason, DC changes neither in magnitude nor in direction. चलो इसका क्या लिखा, पहली स्टेटमेंट तो बिल्कुल ठीक है, ट्रांसफॉर्मर कांट वर्क विद डीसी, क्योंकि अगर ये डीसी से वर्क करेगा तो आयंस जो हैं उसकी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज नहीं होगी टाइम के साथ। डीसी जो है वो कॉन्स्टेंट रहता है, इसलिए उसकी मैग्नेटिक फ्लक्स डज नॉट चेंज विद टाइम। और जब मैग्नेटिक फ्लक्स टाइम के साथ चेंज नहीं होगी तो फिर म्यूचुअल इंडक्शन नहीं होगी, तो इसलिए यही तो प्रिंसिपल है ट्रांसफार्मर का, सो इट वॉन्ट बी पॉसिबल। पर इसका रीजन जो है वो सेटिस्फैक्टरी नहीं है, रीजन उनको देना चाहिए था, देर इज नो चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स विद डीसी, मैग्नेटिक फ्लक्स रिमेन्स कॉन्स्टेंट विद टाइम। तो आपका ए करेक्ट है, असर्शन करेक्ट है, रीजन रॉन्ग है, तो सी आपका आंसर होना था यहाँ। ठीक है, 11th क्वेश्चन है असर्शन, स्टेप डाउन ट्रांसफॉर्मर इंक्रीजेस द करंट। चेक करो, स्टेप डाउन में वोल्टेज कम हुई तो करंट इंक्रीज हुआ, ठीक है। रीजन, ट्रांसफॉर्मर ओबेज द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। क्या ये ओबे करता है, इसलिए ऐसे होता है, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी को ओबे करता है क्या? यस मनकीरत, यस मैम, रीजन जो आपने बताया वो करेक्ट मैम, रीजन जो डीसी वाले में आपने बताया वो रॉन्ग है। हाँ, क्योंकि देखो मैग्नेटिक फ्लक्स का उन्होंने नहीं ना बताया, उनको मेन रीजन ये बताना चाहिए था कि मैग्नेटिक फ्लक्स रिमेन्स कांस्टेंट विद द टाइम फॉर डीसी, मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज नहीं है, ठीक है। वहां पे सी था ना मार्क्ड, करेक्ट आंसर क्या था मैम? ए था मैम, मैंने सी किया था, गलत हो गया वो। शिवम आपका क्या था आंसर? मैम ए था। ए था, अच्छा। तो इसमें ये है कि वैसे अल्टीमेटली उसका चेंज मैग्नेटिक फ्लक्स नहीं होने का रीजन तो यही है कि डीसी कांस्टेंट रहता है। चलो ठीक है, फिर तो यही है। हाँ जी, अब 11th बताओ मुझे, ट्रांसफॉर्मर क्या यही रीजन है? स्टेटमेंट आपकी असर्शन करेक्ट है, रीजन यही है, ट्रांसफॉर्मर ओबेज द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, क्या इसीलिए ऐसे होता है? बोलो इसका क्या रीजन है?
आपने कल अटेम्प्ट किया ही है, यू मस्ट बी नोइंग। बताइए 11th क्वेश्चन का क्या आंसर लिखा, रीजन करेक्ट है कि नहीं है, एंड वेदर इट इज करेक्ट एक्सप्लेनेशन और नॉट। बोलो भाई। मम्मी इसका पता नहीं। हाँ मैम, लेंज लॉ ऑबे करती है ट्रांसफॉर्मर वैसे। हाँ लेंज लॉ, हाँ फिर वो तो फिर लॉ ऑफ कंजर्वेशन भी मैम वो फॉलो करेगा फिर। तो फिर आपने क्या आंसर लिखा था, आपने क्या लिखा था, ए? बोलो बच्चे। मैंने ए लिखा था, गलत हो गया। तो आंसर दिया क्या हुआ है वहां पे मैम? पता नहीं, गलत किया हुआ है ए को बस। दोनों सेक्शंस को मिलाकर आपका 42 स्टूडेंट्स हैव अटेम्प्टेड द टेस्ट, है ना? तो हाँ, प्लस टू बी के कुछ बच्चे हैं जो कभी भी टेस्ट अटेम्प्ट नहीं करते हैं, है ना? तो इसका बी है आंसर, करेक्ट है, स्टेटमेंट करेक्ट है कि ट्रांसफॉर्मर ओबेज द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, बट वो डायरेक्टली उससे लिंक्ड नहीं है, ठीक है? क्योंकि मेन जो आपका प्रिंसिपल है वो तो म्यूचुअल इंडक्शन, म्यूचुअल इंडक्शन में हम कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी जो है वो इतना रिलेट नहीं करते हैं, वो लेंजेस लॉ का डायरेक्ट एविडेंस उसका है, सपोर्ट में है। स्टेटमेंट करेक्ट है कि अल्टीमेटली वो उसमें भी आ जाएगा कि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी है, बट आपने देखा होगा कि हमने ये फैक्ट कहाँ से निकाला था कि अगर वोल्टेज इंक्रीज हो रही है करंट डिक्रीज हो रहा है, वो हमने यहाँ से पावर से निकाला था, दैट सेकेंडरी पावर ESIS इज इक्वल टू प्राइमरी पावर ESEPI। तो यहां से हमने ये रिलेशन निकाला था ES ओवर EP इज IP ओवर IS, ये रिलेशन यहां से आया, है ना? ये जो रिलेशन है ये आपका यहां से आया था, तो इसलिए हम एनर्जी नहीं, हम पावर का ज्यादा बोलेंगे कि पावर की वजह से ऐसे हो रहा है, ठीक है स्टूडेंट्स? रीजन क्लियर है? तो इसका आंसर ए नहीं आएगा, इसका आंसर आएगा बी आपका, इट्स आंसर इज बी नॉट ए। एक मिनट, ये ना फॉर्म बंद हो गया, वेट। चलिए 12th क्वेश्चन, आफ्टर दिस वी हैव 12th क्वेश्चन। यस, assertion है, an aircraft flies along the meridian, the potential develops at the ends of the wings. Reason, whenever there is a change in magnetic flux, EMF induces. तो जब भी change होता है magnetic flux में तो EMF induce होती है, ठीक है? तो उसका reason क्या है? EMF induce होती है जब flux change होती है, बिल्कुल ठीक है। तो इसका मतलब हमारा assertion जो है, रीजन जो है वो तो बिल्कुल करेक्ट है, आवर रीजन इज करेक्ट टोटली, बट व्हाट अबाउट असर्शन? असर्शन बताओ कि जब जो प्लेन है वो मेरिडियन के अलोंग फ्लाई करता है तो इंड्यूस्ड ईएमएफ होती है उसमें, जनरेट के नहीं होती, बताओ? आपके अकॉर्डिंग मैम इमोशनल ईएमएफ का कांसेप्ट हो जाएगा। हां मैम, इमोशनल ईएमएफ हो जाएगा ना जब वो अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड में आ जाएगा वो एयरप्लेन, फिर वो कंडक्टर होने की वजह से उसके अंदर ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगी। तो आपका आंसर क्या होना चाहिए फिर? ए मैम, ए इज योर आंसर, यस। तो आपकी दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं और रीजन उसको एक्सप्लेन भी कर रहा है कि यस, जब उसकी पोजीशन चेंज होगी, एरिया कॉइल का चेंज होगा मैग्नेटिक फील्ड में, तो उसके विंग्स के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेटअप हो जाएगा और मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होने की वजह से होगा। 13th question, speedometer working is based on wattless current, alternating current, eddy current, pulsating current. ये तो simple ही है, eddy current. हमने eddy current की applications की थी, this is one of them. 14th, when a sheet of iron is placed between two coaxial coils, mutual inductance will increase, decrease, remain same or can't be predicted. बताओ क्या answer आएगा इसका? When iron rod is inserted between two coaxial coils,
हाँ इंक्रीज करेगी, क्योंकि ये कल परसों ही अभी हमने इसको एक्सप्लेन किया ये क्वेश्चन को। अदरवाइज आपकी म्यूचुअल इंडक्टेंस है, म्यूचुअल इंडक्टेंस है म्यू नॉट एन वन एन टू ए एल, ठीक है ये फॉर्मूला है। तो अगर हम मीडियम ले लेते हैं तो परमेबिलिटी ऑफ मीडियम आ जाएगा, अगर एयर नहीं है तो परमेबिलिटी ऑफ मीडियम आ जाएगा म्यू, एंड म्यू इज इक्वल टू म्यू नॉट म्यू आर, सो वी विल मल्टीप्लाई बाय रिलेटिव परमेबिलिटी ऑल्सो, एंड आयरन हैज वेरी हाई परमेबिलिटी ऑफ 1000, आयरन की परमेबिलिटी 1000 की है, तो वो जब उससे मल्टीप्लाई हो जाएगी, इससे मल्टीप्लाई हो जाएगी तो म्यूचुअल इंडक्टेंस विल इंक्रीज 1000 टाइम्स, इट विल इंक्रीज। 15th क्वेश्चन, इफ अ चेंज ऑफ 0.01 एम्पियर इन वन कॉइल प्रोड्यूसेस अ चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स ऑफ 2×10⁻²⁻ वेबर आएगा, यहाँ पे फ्लक्स का यूनिट नहीं दिया हुआ, इन अनदर कॉइल देन म्यूचुअल इंडक्टेंस बिटवीन द कॉइल इज हाउ मच, क्या फॉर्मूला लगाया आपने, वही वही आना बस, फाई इज इक्वल टू एम आई, ये फॉर्मूला लगना है, और आंसर कितना आ रहा है, 2 हेनरी, आंसर इज 2 हेनरी, ठीक है। 16th, यूनिट ऑफ इम्पीडेंस इज वोल्ट एम्पियर ओम वेबर, बताओ व्हाट इज द यूनिट ऑफ इम्पीडेंस, ओम, इम्पीडेंस का सिंबल कौन बताएगा मुझे, मयंक आप बताओ व्हाट इज द सिंबल ऑफ इम्पीडेंस, मयंक सिंबल ऑफ इम्पीडेंस बताना, मयंक व्हाट इज द सिंबल ऑफ इम्पीडेंस, जेड, जेड है सिंबल इम्पीडेंस का, और उसका फॉर्मूला क्या है, बच्चे ऐसी चीजें रिवाइज होंगी, आंसर देना चाहिए, ये है ना इम्पीडेंस का फॉर्मूला, एंड इट इज रेजिस्टेंस, सो यूनिट इज ओम, रेजिस्टेंस रिएक्टेंस इम्पीडेंस ऑल आर रेजिस्टेंसेस, ठीक है। 17, अ माइक्रोफेरिड कैपेसिटर इज कनेक्टेड टू 200 वोल्ट 50 हर्ट्ज अल्टरनेटर, आरएमएस करंट थ्रू द कैपेसिटर इज हाउ मच, तो कैपेसिटेंस दी हुई है, ईवी दिया हुआ है, फ्रीक्वेंसी दी हुई है, आरएमएस करंट निकालना है, तो आपको ईवी इज ऑलरेडी गिवन, आईवी यू हैव टू कैलकुलेट, तो आईवी इज ईवी ओवर द रेजिस्टेंस ऑफ कैपेसिटिव सर्किट, ठीक है, और रेजिस्टेंस कितना आएगा आपका 1/ωc, फॉर्मूला ऑफ एक्स इज 1/ωc, 200 ये हो गया, ओमेगा इज 2 × π × frequency 2π ν, और कैपेसिटर है 1 μF, तो इसको सॉल्व करोगे ये आपका वोल्ट में करंट ये एम्पियर में आ जाएगा, ए ऑप्शन इज करेक्ट, आपका आंसर आएगा 6.28 × 10⁻²⁻ A, दिस इज द आंसर। क्वेश्चन नंबर 18, एट अ गिवन प्लेस ऑन अर्थ द हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ अर्थ मैग्नेटिक फील्ड इज 2×10⁻⁵ टेस्ला एंड रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड इज 4×10⁻⁵ टेस्ला, एंगल ऑफ डिप एट दिस प्लेस इज, तो एंगल ऑफ डिप के टर्म्स में आपका फॉर्मूला क्या है, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ अर्थ मैग्नेटिक फील्ड दैट इज H इज इक्वल टू R cos डेल्टा, ठीक है ये फॉर्मूला लगाना है आपका, डेल्टा आ जाएगा। 19th है, मैन इज इन एंटार्क्टिका, एंगल ऑफ डिप फॉर हिम, एंटार्क्टिका जो पोल्स के पास है, नॉर्थ पोल के पास है, तो 90 डिग्री हो जाएगा डिप सर्कल, एंगल ऑफ डिप वो उसकी नीडल वर्टिकल हो जाती है। लास्ट है, ड्यू टू रिलेटिव मोशन ऑफ मैग्नेट विद रिस्पेक्ट टू कॉइल एन EMF इज इंड्यूस्ड इन द कॉइल, आइडेंटिफाई द प्रिंसिपल फैराडेज लॉ, दिस इज फैराडेज लॉ ऑफ EMI, ठीक है। चलो हमारा हो गया टेस्ट, अब कल से हम नेक्स्ट रिविजन टेस्ट की प्रेपरेशन करते हैं, और